मेरे रस के कमर। क्या बात है, क्या बात है, क्या लिखा है कवि ने, वाह वाह। अरे भाई साहब बहुत ही शिद्दत से लिखा है, गंदी राइटिंग में है लेकिन बहुत ही बढ़िया लिखा है। ये तुमने लिखा है? हाँ भाई साहब 25 रुपए वाले पेन से लिखा है, मेरे रस के कमर। बिल्कुल भैया, कौन सा चौन चाटा पड़ेगा ना कि ये वाला गाल दूसरे गाल में जाकर चपक जाएगा। खूब समझो। क्या हो गया भाई, क्या हो गया? तसल्ली तो दिला दे की करा राधन दे यार बुलिया, सुन ले पुकार बुलिया। तक तेरे पास नहीं मुझको क्या देगा भिख मंगे। नींद लेगी, चैन लेगी, भूख लेगी, प्यास लेगी, हंसना छूट गया, गाना छूट गया, तेरे प्यार में खाना छूट गया। इस तरह के और के ईमान लेवेगी, ईमान लेवेगी, रे ईमान लेवेगी, और क्या बच्चे की जान लेवेगी। भक्तों के काम बने बाकी मांगे न्यारी शिव धाम की। गंगा का जो जल भरे पहले विश्वास करे, कांवड़ लाए वही शिव नाम की।